अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों आज हम आपको शो कर रहे हैं, ये एक जोधपुरी अंडुल बकरा है। दोस्तों मैंने भी पहली बार देखा है जोधपुरी अंडुल। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है, गुलाबी फेस, गला पट्टी वगैरह और स्ट्रक्चर वगैरह भी आप देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही शानदार है। ये बच्चा अभी सिर्फ दोस्तों 6 महीने का है और इसका वज़न आएगा लगभग 30 से 35 केजी। दोस्तों 35 केजी बताया है, लेकिन फिर भी मैं 30 से 35 केजी के दरमियान बता रहा हूँ। और चीज़ माशाल्लाह बहुत ही प्यारी है। आरडी गोट फार्म पे अवेलेबल है, जिनके ओनर है रवीश भाई, जो मुंबई भिवंडी से है। और माशाल्लाह क्वालिटी आप लोगों के सामने ही है। रवीश भाई का ये नंबर व्हाट्सअप पे भी अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे तो आप उन्हें इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सअप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे। दोस्तों ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। और अगर किसी को ऐसे ही अपने जानवर शो करने हैं तो अपना व्हाट्सअप नंबर हमें कमेंट में दीजिए और वहाँ पे मेंशन करना दोस्तों कि आपको वीडियो अपलोड करवानी है, तो इंशाल्लाह हम ज़रूर कांटेक्ट करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। एंजॉय द वीडियो गाइस एंड अगेन डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड सब्सक्राइब।